यार सुने कल यहाँ जंगलवा में गए रहा तू अकेले। हाँ गा तो रहे नहीं यार सुने ही वहाँ बहुत बड़ा सांप रहा था। वो हमका देख के खुदा भाग गया। अरे सांप सांप सांप। इन छोटो मोटा खिलौने से मैं नहीं डरता। हाँ यार बड़ा बहादुर आदमी है तू। का घंटा बहादुर है। नीचवा देखा मुंह मारे बासार। Fiore.